एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हो आप सभी लोग। आज थोड़ा लेट से मैंने व्लॉग स्टार्ट किया क्योंकि सुबह सुबह उठ के इतनी ज़्यादा ठंडी थी ना, तो मैं शूट ही नहीं कर पाई सुबह सुबह। एंड अभी दोपहर का टाइम है, 12 बज गया है अभी। एंड आज मैंने क्या किया आपको दिखाती हूँ। सो टुडे आई क्लीन्ड अप माई बैल्कनी। ये गाइस इतना गंदा हो गया था, आज मुझे ये क्लीन करना। एंड नाउ आई एम कुकिंग राजमा। आई शो यू। अभी मैं राजमा बना रही हूँ। एंड क्या हो गया पता है गाइस, मेरा गैस ख़त्म हो गया है, सिलेंडर ख़त्म हो गया है। एंड वी आर लिविंग दिस प्लेस सून ड्यू टू सम रीजन्स। बहुत अच्छा एक न्यूज़ है, आपको मैं इसके लिए एक सेपरेट से वीडियो बना के आपको बताऊंगी कि वाई वी आर लिविंग दिस प्लेस, क्यों हम इस जगह को छोड़ रहे हैं। एंड अभी मैं बना रही हूँ राजमा इंडक्शन पे, क्योंकि मेरा गैस ख़त्म हो गया है। एंड गैस लेने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि लगभग 20-25 दिन में वी आर लिविंग दिस प्लेस। हियर आई एम कुकिंग राजमा गाइस। और यहाँ पे मैंने एक गोभी लिया है और एक टमाटर लिया है, इसको अच्छे से चॉप करेंगे, फिर चावल बनाएंगे, वेज फ्राइड राइस बनाएंगे और राजमा के साथ खाएंगे। एंड लुक एट द किचन गाइस, आई हैव टू क्लीन दिस स्पेस। बहुत ही गंदा हो गया है किचन। एंड अभी राजमा होने तक मैं थोड़ा सा इधर ही ऐसे यूट्यूब देखूंगी या कुछ देखूंगी, ऐसे ही थोड़ा सा टाइम पास करूंगी। गाइस, ठंड के दिनों में ना पता ही नहीं लगता है टाइम कैसे चला जाता है, आलस मारते मारते। मुझे ना लाइक गाइस, आई जस्ट लव समर्स। मुझे गर्मी पसंद है, मुझे ठंडी नहीं पसंद है, क्योंकि ठंड में ना कुछ काम करने का मन करता है और दिन में ऐसा लगता है ना कि सोती रहो सोती रहो सोती रहो। ऐसा मैंने ब्लॉग सुबह से स्टार्ट करना था, बट मैं कर ही नहीं पाई, इतनी ठंड लग रही थी। तो मैंने लेट नहाया, इसके कारण ऐसे से लेट हो जाता है। एंड अभी मैं सोच रही हूँ मुझे कुछ सामान मंगवाना है ब्लिंकिट से। अभी मैंने राजमा तो रख दिया है, वो भी बनने में, क्योंकि इंडक्शन में ना चीज़ें बनने में बहुत, मेरे इंडक्शन में तो बहुत टाइम लगता है। तो आई प्रीफर गैस, बट अभी गैस है नहीं। एंड लेना भी ना विद इन 15 डेज़ वी आर लिविंग दिस प्लेस, तो लेने का भी कोई वो नहीं बनता है, क्योंकि दिस डेज़ वी आर नॉट कुकिंग एवरी डे। और अभी मैंने ब्लिंकिट से कुछ सामान मंगवाया है। मेरा फाउंडेशन ख़त्म हो गया था गाइस, तो मैंने वही ब्लिंकिट से वही मंगवा लिया है। एंड देखते हैं अभी राजमा पकने में कितना टाइम लगेगा। बहुत टाइम जा रहा है गाइस। बहुत टाइम लगेगा, आई थिंक थोड़ा सा पानी भी डालना पड़ेगा। लेट्स चॉप द वेजिटेबल्स। वेजीज कट कर लेते हैं, देन बाकी का करेंगे। आई थिंक चावल बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ठंड में तो आई हेट कुकिंग। इससे बंद कर देते हो तो जल्दी हो जाएगा, भाप से थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। वेजिटेबल्स आर रेडी। भी इसको अच्छे से धोएंगे, देन आई विल कुक द राइस। तो मेरे सामान आ गए हैं, आई शो यू गाइस मैंने क्या क्या मंगवाया है। फर्स्ट दिस ग्लो एंड सीरम फाउंडेशन फ्रॉम मामाअर्थ। पहले तो मैं दूसरा लगाती थी, बट जब से मैंने ये लगाया है, ये अच्छा मतलब सूट किया है मेरे स्किन पे, तो मैं ये लेती हूँ। सो गाइस, अभी मेरा लंच बन के रेडी हो गया है। टाइम लगा क्योंकि इंडक्शन में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो पता नहीं, ऐसे तो हो जानी चाहिए थे, बट बहुत टाइम लगा। इट्स ऑलमोस्ट 1.5 आवर्स। राजमा भी रेडी हो गया।
एंड मैंने साथ में बनाया है वेज पुलाव। राजमा पता नहीं खाएंगे कि नहीं अभी, लेकिन वेज पुलाव बनाया है। आई शो यू गाइस। सो दिस इज़ द राजमा एंड ये वेज पुलाव। मैंने तो थोड़ा सा खा ही लिया एंड मैंने ना मेरा लंच कर लिया। मैंने थोड़ा सा वेज पुलाव खाया एंड नाउ आई डू सम रेस्ट। थोड़ी देर के लिए भी रेस्ट करूँगी। राजू भी रेस्ट कर रहा है चाय पी के, क्योंकि आज संडे है ना, तो उसने बोला कि आज का दिन तो मैं रेस्ट करूँगा। सो मैंने भी कुछ नहीं कहा कि करो तुम रेस्ट करो। तो मेरा भी लंच हो गया है, बहुत जल्दी लंच हो गया। 2 बजे तक लंच मेरा हो गया। जल्दी नहीं बोलते बट लेट उठने के बाद भी जल्दी ही होता है, इतना जल्दी भी। सो आई टेक सम रेस्ट एंड देन सी यू गाइस। और फिर शाम को मैंने पूजा कर लिया था। आज के व्लॉग में इतना ही। मिलते हैं आपसे कल एक नए व्लॉग के साथ।